वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टोटल सॉल्यूशन मिला। दोस्तों फिर से मैं आ गया आपके सामने एक नया वीडियो लेके। तो मेरे चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में रखा बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि मेरा जब भी नया वीडियो बनाऊंगा वो सबसे पहले आपके पास चला जाएगा। तो दोस्तों मेरा और भी वीडियो है, मेरा वीडियो के ऊपर आई बटन में क्लिक करके मेरा और भी वीडियो है वो देख सकते हो। और मेरा वीडियो के प्लेलिस्ट में जाके भी, मेरा चैनल का प्लेलिस्ट में जाके भी मेरा दूसरा और भी वीडियो है वो देख सकते हो। तो ठीक है, जल्दी से जल्दी स्टार्ट कर देता हूँ आज का वीडियो। तो दोस्तों आज मैं जो लेके आया हूँ इंटेक्स का होम थिएटर है। तो ये बहुत पुराना मॉडल है। तो इसमें क्या है, जो साब ऊपर है वो चल नहीं रहा है। तो इसको मैंने खोल लिया और इसका जो नीचे वाला जो स्पीकर का लाइन है वो भी चल नहीं रहा है। तो देखिए आईसी पूरा जल गया, बोर्ड भी जल गया, छेद हो गया बोर्ड में, आर पार हो गया। तो इसको ख़राब होने के बाद कस्टमर चलाता रहा, इसीलिए ऐसा प्रॉब्लम आया। तो इसको हम देखेंगे। तो पहले बोर्ड तो छेद हो गया, तो इसको अच्छी तरह से लगाना पड़ेगा आईसी को। तो इसमें हम जंपर यूज़ करेंगे, कोई अच्छा वाला तार लेके वो आईसी को अच्छी तरह से सोल्डर करना पड़ेगा जंपर के साथ। तो उसको देखिए मैं कितना बढ़िया तरीके से जंपर करता हूँ, करने के बाद पता नहीं चलेगा। और थोड़ा आईसी का लेग भी थोड़ा मोड़ देना पड़ेगा। तो देखिए इसी बीच वाला जो है चल नहीं रहा है, ऊपर वाला दो ही चल रहा है। तो इसमें और भी केस है कि इसमें जहाँ जहाँ पे ऑडियो देगा तो आउटपुट वहीं पे मिलेगा। तो देखिए इसका जो है, पहले किसी दुकान में गया था, वो इसका ऑडियो इनपुट का जंपर कर दिया था, क्योंकि एक जगह ऑडियो देने से पांचों जगह से आउटपुट निकलेगा। क्योंकि इसमें अलग अलग ऑडियो देने से तभी अलग अलग जगह से स्पीकर आउट होगा, साउंड बजेगा। तो देखिए बोर्ड तो पूरा ही जल गया। तो इसमें लगेगा TDA 2030, इसका जो आईसी नंबर है, तो वही मैं लगाऊंगा। तो इसमें थोड़ा अच्छा वाला आईसी लगाना चाहिए, क्योंकि आईसी बहुत हीट होता है। कम दम वाला आईसी लगाओगे तो आईसी जल्दी फूट जाएगा। तो इसीलिए हर वक्त अच्छा आईसी लगाना चाहिए। देखिए इसको मैंने जंपर कर दिया तो पता ही नहीं चलेगा आप लोगों को। जो बोर्ड छेद हो गया था, देखिए आईसी का जो लेग है, मैं थोड़ा जो बोर्ड का पिन है उस साइड में थोड़ा मोड़ के थोड़ा जंपर वायर लेके मोटा सा, तो उसको कर दिया मैंने, सोल्डर कर दिया। और उसका कुछ ड्राई सोल्डर भी था, क्योंकि आईसी बहुत हीट हो रहा था, हीट होके कुछ सोल्डर को ड्राई कर दिया। तो उसको भी मैंने ड्राई सोल्डर कर दिया, वो सोल्डरिंग कर दिया। तो वो लगभग हो गया, लगा दिया। अभी इसको चेक करेंगे। और इसका जो आईसी जल गया था, इसी वजह से क्या हुआ, इसका जो साब ऊपर था वो भी बज नहीं रहा था। लेकिन मैंने चेक करने के बाद देखा जो आईसी साब ऊपर का वो ठीक है, लेकिन साब ऊपर क्या है, पूरा जल गया उसका कॉइल। तो उसको मैंने बाइंडिंग करने के लिए भेज दिया, तो वो आएगा तो हम लगा देंगे। तो अभी देखिए हम चेक करते हैं। तो ऑडियो देखे तो पहले देखेंगे। देखिए इसमें 5.1 में लाइन दिया है, उसका 6 पॉइंट है इनपुट का ऑडियो। तो उसमें क्योंकि ऑडियो का जंपर करा हुआ है, तो उसमें दो ऑडियो इनपुट देने से ही चलेगा, पांचों बॉक्स चलेगा और सब ऊपर भी चलेगा। तो देखिए ये जो है मैंने चेक किया, ऊपर वाला जो सेकंड वाला है चल रहा है, लेकिन देखिए बीच वाला नीच वाला नहीं चल रहा है। तो इसको क्यों नहीं चल रहा है, मैं वो जंपर खोल के देख रहा हूँ। तो उसके बाद जो जंपर पहले दिखाया था मैंने ऑडियो का,
वो कर देंगे तो पूरा ही बजेगा। तो अब क्या है, अब चेक करने के लिए मैं वो वाला जंपर खोल दिया क्योंकि वो पहले से लगा हुआ था। तो अभी देखिए, हम जहाँ पे ऑडियो देंगे वहीं पे बजेगा, ठीक है। हम एसआर पे ऑडियो देंगे तो एसआर बजेगा, आरएल पे ऑडियो देंगे तो आरएल बजेगा, मतलब सेंटर में ऑडियो देगा तो सेंटर बजेगा। हाँ, नहीं तो नहीं बजेगा। देखिए इसमें नहीं चल रहा है तो इसमें चल रहा है, क्योंकि मैंने नीचे में ऑडियो दिया इसीलिए जो है बीच वाला चल रहा है, क्योंकि वो सेंटर में मैंने ऑडियो दिया। तो अभी देखिए नीचे दे रहा हूँ, नीचे नीचे नहीं चल रहा है, तो इसको चेंज करना पड़ेगा ऑडियो इनपुट का। देखिए ऑडियो इनपुट चेंज कर दिया तो अभी बज रहा है। तो कस्टमर का कहना है हर एक बक्स बजना चाहिए और ऑडियो इनपुट जो ही देगा, तो इसीलिए इसका जो ऑडियो इनपुट है वो हम जंपर करके 6 ऑडियो इनपुट है तो उसको हम जंपर करके 3-3 करके 2 कर देंगे। 2 इनपुट देने से ही चलेगा। तो देखिए जहाँ पे ऑडियो दूंगा वहीं पे चल रहा है। तो मेरा पूरा जो है लाइन ही चल रहा है, हर एक आउटपुट चल रहा है। तो इसका जो प्रॉब्लम था वो आईसी ख़राब हो के इसका जो साब ऊपर ख़राब कर दिया और बोर्ड भी जल गया, छेद हो गया। तो इसको हम अच्छी तरह से जंपर करके आईसी लगा दिया। अभी हीट सिंक के साथ उसको हीट सिंक पेस्ट लगा के कर दिया। तो ओके, थैंक यू वाचिंग माय वीडियो दोस्तों।